अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक। होप यू गाइस आर डूइंग वेल। तो भाई हर जगह मोमोज़ हुई है। मैंने कहा हम भी मोमोज़ बना के ट्राई कर लेते हैं कैसे बनते हैं। प्याज लिया है मैंने, बोनलेस चिकन लिया है। प्याज को पहले चॉप किया, इसके अंदर बोनलेस चिकन डाला। अब इसके अंदर डालते हैं मसाले। जो भी आप जैसी भी फिलिंग बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। मैंने जो है वो चिकन और प्याज की बनाई थी। आप अकेले चिकन की भी बना सकते हैं, वेजिटेबल्स डाल के बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। इसके अंदर दी मैंने सुरख मिर्च, सूखा धनिया, ज़ीरा, काली मिर्च, अजवाइन, चिली फ्लेक्स, ये सब चीज़ें डाल दी हैं। और जो है नमक उसके अलावा डाला है। और एक एक टेबल स्पून विनीगर, सोया सॉस और चिली सॉस आपने डालनी है इसके अंदर। और इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड करने के बाद आपने देखना है अगर आपकी कंसिस्टेंसी ठीक है, चिकन बिल्कुल आपका जो है वो बिल्कुल पेस्ट बनाना है आपने। कीमा नहीं रखना, मोटा कीमा नहीं रखना, बिल्कुल पेस्ट बनाना है। उसका ये होगा जी कि अगर हम पेस्ट बनाएंगे तो वो जल्दी गल जाएगा। अगर हम मोटा कीमा रखेंगे तो वो अंदर से कच्चा भी रह सकता है। तो मैंने इसके अंदर एंड पे एक अंडा डाला है। एक अंडा डालने से ये होगा कि ये अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएगा, सब मसाले इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे। और ये देखें जी, ये बिल्कुल पेस्ट बन गया है, पतला, बिल्कुल पतला पेस्ट बना लेना है। इसको निकाल लेती हूँ मैं प्लेट के अंदर डाल के फिर मोमोज़ की आपको डो बनाना सिखाती हूँ। और फिर बताती हूँ कि मैंने बनाया तो कैसा मेरा तजर्बा रहा इसके साथ। अच्छा, इसी चिकन कीमे के साथ मैंने एक और रेसिपी भी बनाई थी जो कि बहुत ही मज़ेदार थी। वो मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप लोग वो वीडियो जो है वो देख सकें। उसके बाद ही ये डो मैंने बना के रखी हुई है। डो में अब आपको बताते हैं फिलिंग कैसे करते हैं। लेकिन एक मिनट, ये तो मैंने आपको बताया नहीं कि मैंने डो बनाई कैसे है। तो चलें जी, दोबारा से रिवाइंड करते हैं इसे और चलते हैं, देखते हैं कैसे बननी है डो। सबसे पहले मैंने 1 कप भर के मैदा लिया, उसके अंदर थोड़ा सा नमक डाला है। 2 टेबलस्पून भर के उसमें घी के, ऑयल, बटर, कुछ भी आप डाल सकते हैं, डाल के उसको पानी से अच्छी तरह गूंद लेना है। पहले मैं घी को मिक्स कर रही हूँ और फिर देसी तरीके पे आ गई। और इसे अब अच्छी तरह से हाथों के साथ मैं गूंदती हूँ। आपने बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखनी डो और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं रखनी, लेकिन सॉफ्ट रखनी है कि इजीली जो है ना वो बारीक हो जाए। क्योंकि अगर ये हार्ड रह जाएगी ना तो वो फिर इतनी बारीक नहीं बनेगी जितनी हम चाहते हैं। तो जी फिर क्या करना है, ये गूंद लिया इसको अच्छी तरह। अब इसको जो हमने रेस्ट दे के रख देना है थोड़ी देर के लिए, कवर करके या एयरटाइट बॉक्स में डाल के आपने इसे रख देना है। 5 मिनट के बाद आपने इसको, 5 मिनट तो नहीं, खैर 10-15 मिनट के बाद आपने इसे उठाना है, अच्छी तरह से गूंदना है दोबारा से। और ये देखें, इसको इस तरह से आपने स्ट्रेच करना है ताकि अच्छी तरह से जो है ना मैदा, वो पानी और मैदा जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और फिर इसे दोबारा आपने एयरटाइट बॉक्स में डाल के रख देना है। फिर इसे अपने 15 मिनट के बाद उठाना है। अब ये बिल्कुल मलाई जैसी बन जाएगी। हल्का सा आपने मैदा डस्ट करना है। ये देखें, अब बिल्कुल जो है ना वो अंदर से गुठलियाँ भी ख़त्म हो गई हैं। थोड़ा सा मैंने लिया है ये मैदा, इसका मैंने पेड़ा बनाना है। इसको बारीक, बिल्कुल आपने बारीक सी इसकी शीट बना लेनी है, जो कि बनाना बहुत मुश्किल लग रहा था, बन ही नहीं रही थी। तो आखिरकार फिर मैंने जो है वो इसे बिल्कुल बारीक शीट में जो है वो बेलने की कोशिश की। लेकिन जैसे ही मैं इसे बेल के पलटती थी, या तो वो फट जाती थी या तो वो जो है ना दोबारा से इकट्ठी हो जाती थी। तो ये वाला जो स्टेप था ये बहुत ही मुश्किल था डो बनाने में। इसलिए मैं आपको मशवरा दूंगी कि आप भी छोटा पेड़ा लें। मैंने फिर छोटा पेड़ा लिया। अगर आप ले सकते हैं छोटे छोटे पेड़े लेके, आप उसकी गोलियां छोटी छोटी बना के, छोटे छोटे बॉल्स, उसको आप अलग-अलग एक एक मोमो की शेप दे लें तो वो भी इजी रहेगा काम। लेकिन मैंने जो है वो फिर छोटा थोड़ा सा पेड़ा लिया, उसके अंदर 2 मोमोज बन सकते थे। और फिर उसको जो है वो कोई किसी भी गोल चीज़ से, किसी भी कटर से आप कट करें। इसके अंदर अब करनी है फिलिंग। लेकिन एक प्रॉब्लम मुझे ये भी आ रही थी, जब मैंने ये बना ली तो फिर ये जो है ना वो श्रिंक हो जा रही थी और आटा मोटा हो जा रहा था। तो अगर आप लोगों को कोई टिप पता है जिसके साथ जो है वो इस तरह ना हो दोबारा, तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें, फिर मैं वो बना कर ट्राई करूँगी। फिर आपने जो है वो इस तरह इसके अंदर फिलिंग रखनी है और इसे यूँ करके फोल्ड करके अच्छी तरह से ये थैली बना लेनी है इसकी। और बाकी भी मैं इसी तरह से बनाती हूँ। थोड़े से बनाने की मैंने कोशिश की थी। जो डो है ना, मुझे बस उसको हैंडल करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, बाकी सब ठीक जा रहा था। और एक मैंने इस शेप का बनाने की कोशिश की थी जो मैं नाकाम हो गई। फिर मैंने कहा नहीं, गोल वाला ही ठीक है, फिर मैंने गोल वाले बना लिए। और उसके अलावा मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि आप इस तरह भी कर सकते हैं। एक छोटा सा पेड़ा लेके और उसकी गोली बना के छोटी सी, और उसका मोमो
गोल सा जो है वो शीट बना लें उसकी। लेकिन मसला ये आ रहा था कि जब हम गोल बना लेते थे ना तो उसके बाद वो श्रिंक हो जाता था। उसके बाद ही हमने लिया स्टीमर के नीचे पानी डाला है मैंने, एक छन्नी रखी है, उसके ऊपर मोमोज़ रखे हैं, उसे 20 से 25 मिनट मैंने जो है वो लो फ्लेम पे पकाया और मोमोज़ हमारे रेडी हो गए थे। बहुत मज़े का टेस्ट था, बहुत ही ज़्यादा मज़े का था। बस डो ऊपर से थोड़ी सी मोटी थी। उसको पतला करने का अगर कोई तरीका आप लोगों को पता है तो ज़रूर मेरे साथ शेयर करें, ताकि मैं अगली बार ट्राई करूँ तो पतली डो के साथ ट्राई करूँ। लेकिन टेस्ट वाइज ये बहुत अच्छे थे। आई होप सो आप लोगों को पसंद आई होगी मेरी छोटी सी ये एफ़र्ट। अगर आप लोग और इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।